मारुति सुजुकी इको है फ्रेंड्स। और इस गाड़ी के अंदर प्रॉब्लम है, जब भी लेफ़्ट या राइट पूरा टर्न काट दे तो व्हील उसका नॉइस आ रहा है और व्हील भी घूमता नहीं है। तो टर्न मारो, तो अभी ये लेफ़्ट साइड टर्न काटा हुआ है फ्रेंड्स, तो अब ये व्हील घूमेगा ही नहीं। हल्का सा पीछे लो, ओके, अब ये व्हील घूमेगा, लेकिन इसके अंदर नॉइस आएगा फ्रेंड्स। पूरा टर्न काट लो, ओके, तो अभी ये व्हील घूमता ही नहीं है। जैसे ब्रेक लगाया हुआ है पर गाड़ी के अंदर कोई भी बैठा नहीं है, ब्रेक भी लगाया नहीं है, फिर भी ऐसा लगेगा जैसे व्हील घूमता नहीं है। हल्का सा पीछे लो टर्न, ओके। तो फ्रेंड्स ऐसा दोनों टायर में ऐसा ही होता है। तो अभी ये व्हील है, हल्का सा फ्री घूम रहा है। पूरा टर्न एक बार ले लो, लेफ्ट साइड राइट साइड, ओके। अभी ये व्हील जाम हो गया फ्रेंड्स। जैसे हैंड ब्रेक खींचते पीछा व्हील जैसे लॉक होता है इसी तरीके से, और गाड़ी के अंदर कोई भी बैठा नहीं है, फिर भी ये लॉक है यहाँ पे। पीछे लो टर्न थोड़ा सा, ओके, तो ये व्हील फ्री हो गया। तो इस व्हील के अंदर क्या प्रॉब्लम है वही दिखाने वाला हूँ इस वीडियो के अंदर में फ्रेंड्स आपको। और जब भी गाड़ी चलाते हैं टर्न लेके तो इंजन का जब पावर होता है उससे गाड़ी चलता है, लेकिन नॉइस आ रहा है व्हील में से। तो इस गाड़ी के अंदर दिक्कत ये है फ्रेंड्स, यहाँ पे टायर है वो यहाँ पे छू रहा है। पूरा टर्न लॉक काट लो, ओके। यहाँ पे आप देख सकते हो, हल्का सा पीछे लो, हाँ जी, सीधो करो। तो ये टायर वायर किसी ने गलत लगा दिया है फ्रेंड्स। ये राइट साइड का टायर लेफ्ट साइड और लेफ्ट साइड का राइट साइड लगाया, इसलिए यहाँ से टायर घिस जाता है और यहाँ पे चिपक जाता है, तो व्हील घूमता नहीं है। पूरा टर्न मार दो, आवाज आवाज, ये लॉक हो गया, यहाँ पे चिपक गया तो पूरा। थोड़ा पाछू लो, तो ये फ्री। ऐसा दोनों तरफ हो रहा है फ्रेंड्स। ये राइट साइड का व्हील है फ्रेंड्स, तो यहाँ पे ये घिस जाता है और यहाँ पे पूरा टर्न मार दो, आवाज। यहाँ पे आप देख सकते हो, थोड़ा पाँच चलो, तो दोनों तरफ ये होता है फ्रेंड्स। तो व्हील निकाल के मैं आपको दिखाता हूँ। तो फ्रेंड्स लेफ्ट साइड का व्हील निकाल दिया है हमने, और आप देख सकते हो यहाँ पे ये घिसा हुआ है पूरा व्हील के अंदर है ये। तो जब भी एक साइड पूरा टर्न काटते हैं तो ये टायर वन यहाँ पे घिसता है फ्रेंड्स, तो इसकी वजह से व्हील भी जाम हो जाता है और नॉइज़ भी आता है। यहाँ पे कटा हुआ है, आप देख सकते हो। तो इसके अंदर प्रॉब्लम क्या हुआ फ्रेंड्स, जब भी कस्टमर ने दूसरी जगह पे काम करवाया था पहले, तो यहाँ पे ये राइट साइड का है और लेफ्ट साइड बिठा दिया है। तो ये राइट साइड होना चाहिए, उल्टा यहाँ से होना चाहिए इस तरीके से, तो यहाँ पे ये छुएगा नहीं। तो यही प्रॉब्लम दो साइड है। तो ये लेफ़्ट राइट हम घुमा, ये राइट वाला जो टायरो एंड है उस तरफ ले जाएंगे और लेफ़्ट वाला लेफ़्ट साइड लेके आएंगे। तो यही करने वाले इस गाड़ी के अंदर। तो आप भी ध्यान रखें, गलती इंसान से हो जाती है लेकिन ध्यान रखें। तो ये राइट साइड का है फ्रेंड्स, तो आप देख सकते हो राइट साइड के अंदर यहाँ पे लेफ़्ट साइड का टायरो एंड है और यहाँ पे ये घिसा हुआ है। यहाँ पे भी यही प्रॉब्लम है। तो ये टायर निकाल के दोनों पलटा देते हैं। टायर को खोलने के लिए फ्रेंड्स ये क्वार्टर पिन 17 का बोल्ट और यहाँ से 17 का बोल्ट लूज करना है, तो यहाँ से ये निकल जाएगा। तो फ्रेंड्स ये निकाल लिया हमने यहाँ से। तो ये टायर वन इस तरफ था, लेफ्ट साइड का राइट साइड में था, तो इस तरीके का ये लगता है यहाँ। तो यहाँ पे टायर छुएगा नहीं इसको। तो ये गलती हुई थी फ्रेंड्स, ये राइट है और ये लेफ्ट है। तो ये लेफ्ट साइड राइट का था और राइट साइड लेफ्ट का था, तो अब पलटा देते हम। ये राइट साइड राइट का,
इस तरीके की फिट कर देते हैं। तो परफेक्ट काम हमने कर लिया है फ्रेंड्स गाड़ी के अंदर। अभी पूरा टन काटते हैं। तो अब पहले से भी ज़्यादा टन ले रही है गाड़ी, पहले टन भी कम था और अभी ये फ्री है, यहाँ पे छूता भी नहीं है। अब देख सकते हो यहाँ पे 2 फिंगर जैसी गैप रह जाती है फ्रेंड्स। ये पूरा टन काटा हुआ है। तो ऐसा 2 तरफ हो चुका है, तो गाड़ी परफेक्ट है अभी। थैंक यू फॉर वॉचिंग।